Adab, Jai Shri Krishna, Jai Shri Ram. A very good evening to everyone present over here. Ladies and gentlemen, this event is in associate with IT Bar Council, media partner Sanchit Samachar, social partner Health Foundation, and powered by UCIIPLR, that is UC International Institute of Professional Learning and Research. I would request Mr. Dhruvin Mehta to welcome our speaker, Mr. CA Samir Chaudhary, with a momentum. I would like to introduce our next speaker, that is CA Samir Chaudhary. પાયોનિયર ઓફ ધીસ ઇવેન્ટ, એમની આજે આટલી મહેનતથી આજે આપણે બધા અહીંયા એકત્રિત થયા છીએ. સો સમીર ચૌધરી ઇઝ અ સીએ ઇન પ્રેક્ટિસ, ઓકે, ઇઝ પ્રેક્ટિસિંગ સિન્સ લાસ્ટ મોર ધેન 10 યર્સ, એન્ડ હી હેઝ કમ્પ્લીટેડ હિઝ FCA, LLB, MCOM, DISA, FAFD. આમાંથી ઘણી બધી ડિગ્રીઝ આપણે સાંભળી બી ના હોય, બટ આપણે એટલું અચીવ કર્યું છે. હી ઇઝ અ સિનિયર પાર્ટનર ઇન ધ ફર્મ ચૌધરી શાહ એન્ડ એસોસિએટ્સ, having its offices at Mumbai, Ahmedabad and Bangalore. He is also a visiting faculty at GLS Law College on the various topics related to taxations, including GST, income tax and all. He has also delivered more than 250 lectures at various organizations and institutes. And best thing which I like working with him is he believes in the digital era. Digital presence, right? So he has also started his YouTube channel with a name Fintax Chanakya, where he provides a updated knowledge regarding finance and taxation. આજે જે ભી આપણે અહીંયા શીખીશું કે જે ભી શીખીએ છીએ અને જેટલું ભી ગવર્મેન્ટમાં આપણે જોઈએ છીએ કે GST માં કેટલા ચેન્જીસ આવ્યા, ઇન્કમ ટેક્સમાં કેટલા ચેન્જીસ આવ્યા, એ બધું એકદમ સિમ્પ્લિફાઈડ મેનરમાં he is helping us to understand by his YouTube channel named Fintax Chanakya. So I strongly recommend everyone to aaje j ghare jaine YouTube ma just lagjo Fintax Chanakya and try and subscribe karo ene. To e badha ne ane tamara bhi je friends and relatives hoy emne bhi karavdao, to ena thi khabar padse ke jitli bhi income tax, GST ke ફિનાન્સ રિલેટેડ જે બી આપણને સમજવામાં જેટલી બી હેલ્પ જોઈતી હોય છે એ બધું તમને એક જ જગ્યાએથી મળી જશે. સો વિથ ધીસ બ્રીફ ઇન્ટ્રોડક્શન આઈ વિલ હેન્ડ ઓવર ધ સ્ટેજ ટુ મિસ્ટર સમીર ચૌધરી. લેટ્સ હેવ અ હ્યુજ રાઉન્ડ ઓફ અપ્લોઝ. થેન્ક યુ મનોજ. મારો બહુ વધારે બોલી ગયા નહીં. એન્ડ ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ ગ્રેટ રાઉન્ડ ઓફ અપ્લોઝ ફોર મિસ્ટર જિગ્નેશ સર, જેમને બહુ ઇઝી વાત ચલો જિગ્નેશ ભાઈ જ્યાંથી અંત કર્યું જે વસ્તુ થી ત્યાંથી હું શરૂ કરું, દેટ વિલ બી ગુડ થિંગ. પૈસા કેટલા ને કમાવા છે અને કેટલા કમાવે છે હાલમાં, કેટલા એમાં સેટિસ્ફાઈડ છે કે જેટલા કમાવું બહુ છે, વધારે નથી કમાવું, એવા કેટલા લોકો છે? કોઈ નહીં, એક આપણા રાવલ સાહેબ છે, હા પાડે છે, બાકી કોઈ નથી પાડતું. હવે એ વસ્તુ કેવું, કેટલાને પોતાની આવક વધારવી છે એવા કેટલા છે જે બાકી લોકો ના પાડતો હોય ને એ વધારે મને આપી દે. એ વસ્તુ અમારા NGO પણ છે, સોશિયલ માટે તો હેલ્થ ફાઉન્ડેશન, અમે લોકોની સેવા કરીએ. વોરેન બફેટ યાદ છે બધા, અજીત પ્રેમજી નો એક્ઝામ્પલ આપ્યો વિપ્રો વાળા, અમે પણ સેવા કરી શકીએ છીએ. તમારા પૈસા સારી જગ્યાએ જતો ચિંતા નથી. ટેક્સ કોને વધારે પે કરવો છે? વધારે ટેક્સ બચાવવાની વાત થાય છે કે આઈ હેવ ટુ સેવ માય ટેક્સ. હિન્દી, ઇંગ્લિશ, ગુજરાતી તીનો ચલેગા, મેક તો મજા આયેગી સબકો. સબકો ટેક્સ બચાના કે મુજે ટેક્સ બચાના કેસે. એન્ડ ટુ બી ફ્રેન્ક,
हम बहुत बार सोचते हैं टैक्स बचाना, आई हैव टू सेव माय टैक्स, उसमें कहीं भूल करते हैं। वो यहाँ पे ऐसा है जो बोलता है, पहली बार मैं साइकिल चलाई थी मैंने एंड इट वॉज परफेक्ट, कभी गिरा ही नहीं मैंने, इज इट पॉसिबल? एंड आज ऐसा कोई बोल सकता है साइकिल मैं चलाता हूँ एक साल से, मैं हाथ छोड़े बिना चला सकता हूँ, नहीं चला सकता हूँ? दे कैन इजीली राइड इवन बाई लिविंग हिज हैंड। हाउ? प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। एंड सेकेंड थिंग, अगर मैं हाथ छोड़ के चला रहा हूँ एंड रोड इज नॉट प्रॉपर तो क्या होगा? प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, फिर क्या होगा? If we are having an ethical way, if we are having an ethics in our life, in our practice, तो मुश्किल नहीं होगी। But हमने कुछ change करने की कोशिश की, it will really hurt us. Simple logic है ये। So talking about the tax planning, in tax planning there are three things people used to do. One is tax planning. Second is tax avoidance. And third is tax evasion. टैक्स से स्टार्ट है, कॉमन क्या है? टैक्स नीचे तीन अलग चीज, टैक्स प्लानिंग, टैक्स अवॉइडेंस एंड टैक्स इवेजन। कैन एनीवन से क्या फर्क क्या तीनों में? कैन एनीवन कुछ बिल्कुल स्मॉल, क्योंकि सबको भूख लगी है, मैं 15 मिनट चला नहीं लूंगा, 15 और 20 मिनट्स मैक्स, डोंट वरी। बट यस, आई वुड लाइक टू शेयर, बीइंग अ फाइनेंस गाय, एक्चुअली प्लानिंग इज अ प्रॉपर वे, राइट, टू एवरीवन दैट वी कैन प्लान दैट प्रिवेंशन इज बेटर देन क्योर, इट्स वन सॉर्ट ऑफ प्लानिंग दैट हम कुछ दिक्कत से बच सकते हैं। एंड अवॉइडेंस मींस कोई अपने प्रॉब्लम आ गई, बीमार हो गए तो बचाने के लिए डॉक्टर के जाते हैं। और इवेजन इज वो हमें पता है कुएं तो कुएं में कूदो ही नहीं ना, बट इवेजन इज अ रूट ऑल वी शुड अवॉइड, मतलब इवेजन इज बस चोरी करनी है, अवॉइडेंस इज अ स्टेप। तो द बेस्ट प्रॉपर वे इज वी शुड प्लान फॉर एवरीथिंग, दैट इज द बेस्ट सॉल्यूशन, रूट वाज फॉर एवरीथिंग। पहले बात करेंगे टैक्स इवेजन की, फिर टैक्स अवॉइडेंस एंड लास्टली टैक्स प्लानिंग। क्यों मालूम क्या है? मैंने कहावत सुनी है, जिसको स्टेशन की चाय पीने का अच्छा लगता है ना, उसको हर चाय अच्छी लगती है, सही है? Am I right or wrong? तो पहले सोचते हैं अवॉइड क्या करना है, पहले हम सोचते हैं टैक्स अवॉइडेंस को लीव करते हैं, देन वी विल कम टू टैक्स अवॉइडेंस है क्या, देन वी विल कम टू द पॉइंट ऑफ टैक्स प्लानिंग। देयर आर टू थिंग्स इन लाइफ, वन इज इललीगल, सेकंड इज लीगल, क्लियर? दो रास्ते हैं। सेकंड पॉइंट है, वन इज एथिकल, सेकंड इज अनएथिकल। दो चीज बताया, लीगल एथिकल, उसका ऑपोजिट भी है, दोनों में फर्क क्या है लीगल इलीगल में? लीगल मींस जो कानून ने बोला ऐसा ही करना है, देन इलीगल मींस इफ वी आर डूइंग ऑपोजिट टू दैट। कानून है क्या? हम ऐसा सोच सके, वो इंटेलिजेंट पर्सन है गवर्नमेंट में जिसने कुछ बनाया है कि हम उसकी रेखा से बाहर नहीं जा सकते। हेलमेट पहनना, सिंपल एग्जांपल, द हॉट टॉपिक, जैसे इलेक्शन आने वाला है हेलमेट गायब हो गया। ये मैंने, किसने मुझे कहा था, मैं नहीं कह रहा हूं, क्लियर? सेकंड, अब मैं बात करता हूं एथिक्स की। एथिक्स क्या होता है? व्हाट इज माय एथिक्स? जिस चीज से मुझे लगता है आई एम डूइंग राइट एंड लोगों को भी लगता है मैं सही कर रहा हूँ, वहां पे कानून बीच में नहीं आता। कानून आपको बोला आप सही है कि गलत, वो बात अलग है। बट इन एथिक्स यू विल फील कि आई एम डूइंग राइट एंड इवन पीपल विल थिंक एंड इवन द लॉ विल थिंक यू आर लाइक राइट। बट अनएथिकल मींस मुझे लगता है सब सही है, पर लोग क्या बोलते हैं, भाई तेरा चश्मा था गलत, चश्मा चेंज कर दो, क्लियर? सो वी डिस्कस ऑन दिस थ्री टॉपिक। टैक्स इवेजन मींस आई एम डूइंग विच इज इललीगल, आई एम प्लानिंग इन अ वेरी लुसिड वे, बट मेरा टैक्स प्लानिंग हुआ गलत हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल, हेलमेट पहनना कुछ महीनों पहले कंपल्सरी था, मैं हेलमेट बिना चला गया, किसी मुझे पकड़ लिया रास्ते में, भाई रुको रुको रुको, क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं जिससे रुका, कौन होगा वो? ट्रैफिक पुलिस, तो इसको मामा भी बोलते हैं, क्लियर? अब उसको अगर मैं ऐसा बोलता हूँ, भाई मुझे नहीं पता, आई डोंट नो कि हेलमेट पहनना चाहिए, यू कैन नॉट लेवी अ पेनल्टी ऑन दैट, विल इट बी ओके?
क्यों? बिकॉज मैं लॉ में फैकल्टी हूँ, मैंने लॉ भी पढ़ा है, मुझे पहले दिन एक ही चीज सिखाया था, इग्नोरेंस ऑफ लॉ इज नॉट एन एक्सक्यूज। मुझे हूँ कहता हूँ कि मने कायदो ख्याल नहीं, एक्सक्यूज नहीं चाहिए। क्लियर ऑन दिस पार्ट? फॉर दैट पर्पज इफ आई एम डूइंग एनी इलीगल एक्टिविटी विच इज नॉट प्रोवाइडेड बाई द लॉ एंड इवन इट इज नॉट एथिकल, टैक्स इवेजन। क्लियर फॉर दैट पार्ट? फॉर एग्जाम्पल, people are doing many malpractices, they are showing more expenses in the books of accounts, they are showing less income. Ab less income kaise? Sab mere paanch business hai, I am facing many such a clients, bahut smart hote hain, because we all Indians have a mastermind. Sahi hai nahi hai? Isliye aaj bhi Google ne kisko rakha hai? Indian ko. Kya naam uska? Sundar Pichai. Kyun? Because even they believe Indians are always a mastermind. तो व्हाट वी थिंक कि भाई किसको मालूम पड़ने वाला है? आई हैव सोल्ड सम प्रॉपर्टी जिसकी कीमत है 1 करोड़ रुपए, सेल डीड हो गया, टीडीएस भी काट लिया उसने, किसको मालूम पड़ेगा? मैंने नहीं बताया मेरे इनकम टैक्स रिटर्न में, दैट इज कॉल्ड टैक्स इवेजन। क्लियर ऑन दिस पार्ट? वेरी सिंपल आई एम टेलिंग यू। बट इफ यू आर डूइंग अ टैक्स इवेजन, देयर इज अ चांस टू हैव अ पेनल्टी, टू हैव अ ह्यूज पेनल्टी, एंड इवन ए क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन कैन बी देयर, जो आपकी प्रॉपर्टी वो भी अटैच हो सकती है। इन सिंपल लैंग्वेज इज रिटन हियर दैट टैक्स इवेजन इज अ इलीगल एक्टिविटी, इन सिंपल लैंग्वेज। डन। कमिंग टू सेकंड पॉइंट, टैक्स अवॉइडेंस, इसको मैं ऐसे डिसाइड करूंगा, समथिंग विच इज लीगल बट अनएथिकल। कुछ चेंज हुआ? समथिंग विच इज लीगल बट अनएथिकल, ये कैसे हो सकता है? मैंने एक वीडियो देखा था, ट्रैफिक पुलिस का सेम एग्जांपल, ट्रैफिक पुलिस बीच में खड़ा है, एक बंदा आया बाइक लेके, हेलमेट नहीं है, जैसे ट्रैफिक दूर से उसने देखा ट्रैफिक पुलिस वाला आ रहा है, वो बाइक से नीचे उतर गया, वो बाइक ऐसे लेके निकल गया। अभी देखा ऐसा हो सकता है? ऐसा दे आर मेनी मास्टरमाइंड्स आई एम टेलिंग यू। क्या हुआ वो? That is legal what he is doing, because he was not riding any bike at that time, but it was unethical. अगर ऐसे सब लोग ऐसे करने लगे, पुलिस क्या करेंगे? वहाँ पे नहीं खड़े होंगे, सिविल ड्रेस में कहीं और खड़े होंगे, and अगर वो पकड़े गए क्या होगा? वो समझ रहे हो क्या होगा? That is an example of a tax avoidance. In simple way, tax avoidance is an act of using legal method. Method is always legal. To minimize my tax, but it may be unethical. For example, normal public ke liye main simple way bolu, I am having a high income. Let's say I am a chartered accountant, meri income bahut zyada hai. I am falling into 30% of slab. Ab main sochta hu tax bachana chahiye. Maine income mere wife ke account mein lena start kar diya. Mere mother ke account mein lena start kar diya. Father ke account mein lena start kar diya. What is that? Kuch illegal kiya maine? It is legal. इनकम तो हो रही किसी के भी अकाउंट में हो। नाउ टॉकिंग अबाउट दिस ईयर बजट, हमने कुछ सुना था 5 लाख की लिमिट है, कुछ सुना था किसी ने? मुझे पता 5 लाख की लिमिट है, फादर के अकाउंट में 5 लाख रुपए ले लिए मैंने। व्हाट आई हैव सेव्ड, इफ आई हैव टेकन इन माय अकाउंट, आई हैव टू पे टैक्स ऑफ 1,50,000 ऑन दैट 5 लाख रुपीज, बिकॉज आई एम कमिंग अंडर 30% टैक्स लैट। बट सिंस आई हैव डाइवर्टेड माई इनकम टू सम अदर अकाउंट एंड ही वॉज नॉट हैविंग अ टैक्सेबल इनकम एट दैट टाइम, जीरो टैक्स, आई एम थिंकिंग आई एम स्मार्ट। कैन गवर्नमेंट से एनीथिंग ऑन दिस पार्ट? इज इट एथिक? इज इट एथिकल? नो। सेकेंड एग्जाम्पल, बहुत से सी ए फ्रेंड्स भी यहाँ पे जो प्रैक्टिस भी करते हैं, जैसे हॉट टॉपिक ऑफ पेनी स्टॉक, एम आई राइट? कुछ पेनी स्टॉक था, अभी जीएसटी में हम देखेंगे तो लोग बोलते हैं फेक बिल। फेक बिल एंड पेनी स्टॉक वॉज वंस अपॉन अ टाइम वॉज अ लीगल ट्रांजेक्शन अंडर इनकम टैक्स एक्ट, अंडर वैट एक्ट एंड इवन ए जीएसटी एक्ट। बट सिंस उन्होंने ट्रेस कर लिया कि ये जो मॉडस ऑपरेंडी वो सेम है एंड ये इलीगल वे है, अब क्या हो रहा है सबको? पेनल्टी। सेकेंड एग्जाम्पल, जिग्नेश भाई हैव सेड आई फॉर डीमोनेटाइजेशन, लोगों ने जम लगा के पैसे दबाए, बैंक में बहुत पैसे जमा किए,
इवन बैंकर्स वे इन्वॉल्व ऑन दैट. हुआ क्या लास्ट में, आज तक लोगों को नोटिस आ रही है एंड नोटिस अब तो ऑर्डर भी आने लगे. आई हैव सीन इन वन ऑफ द पर्सन अकाउंट ही गॉट अ डिमांड ऑफ 26 करोड़ ओनली. कितना सर वहां तक पहुंचे नहीं थे, सर वहां तक नहीं पहुंचे. मैं सर मैं पीछे बढ़ के ऐसा ही कर रहा हूँ तो भी मुश्किल होगी. बिकॉज पीपल वर थिंकिंग दैट वी आर स्मार्ट, दे आर डूइंग अ टैक्स अवॉइडेंस एट दैट टाइम, बट इट वॉज अ नेगेटिव. सिंस वी आर डूइंग अ प्लानिंग, इफ इट इज नॉट प्रॉपर वी मे बी, मैंने वह पक्का वी मे फॉल इन टू दैट पीट जो हमें नुकसान बहुत करने वाला है. नाउ कमिंग टू द मेन पॉइंट ऑफ टैक्स प्लानिंग, ट्रैफिक पुलिस वाला वहां पे खड़ा है, मैं बिंदास जा रहा हूँ, मेरे पीछे एक फ्रेंड भी बैठा है, चलो मेरी गर्लफ्रेंड बैठी है, मेरी वाइफ बैठी है, मैं बिना डरे हुए बिंदास उसके यहाँ से निकल गया. क्यों? उसने मुझे रोका भी नहीं. वाई? हेलमेट पहना था मैंने, क्या डर था मुझे अभी. अब मैं ना ही बीच में रोक रहा हूँ उसको, मैंने बोला कि मुझे लॉ नहीं पता था, कुछ नहीं बोला मैं. आई एम मूविंग ओवर देयर विदाउट एनी रिस्क. क्या अच्छा क्या लगा मुझे? तीन कंडीशन दी मैंने, कौन सा अच्छा लगा? फर्स्ट, सेकंड और थर्ड? थर्ड. क्यों? बिकॉज द पॉलिसी विच आई एम फॉलोइंग नाउ इज इवन अ लीगल वन, सेकंड इज एथिकल वन. जब मैं ये बात करता हूँ किसी से, पीपल आर आस्किंग मी सर टैक्स ना बचाए, सर सब पैसे गवर्नमेंट को दे दे, सर करना क्या फिर? तो जाके माउंट एवरेस्ट में बैठते हैं हम भी रामदेव बाबा बन जाते हैं, पैसे उसमें भी बहुत है. बट एक्चुअली द थिंग इज डिफरेंट. वी हैव टू थिंक वन थिंग कि एवरी लॉ हैज गिवन यू सम बेनिफिट, उसका बगैर लीगली यूज करोगे विल नॉट फॉल इन एनी माल प्रैक्टिसेस एनी टाइम. कमिंग टू दैट पॉइंट, टैक्स प्लानिंग इज अ प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग वन फाइनेंशियल सिचुएशन इन द मोस्ट एफिशिएंट मैनर. क्या लिखा हुआ है? मोस्ट एफिशिएंट मैनर. कुछ तो अच्छा है गवर्नमेंट ने कहीं तो सोचा है हमारे साथ. बिकॉज लोग बात करते हैं अंबानी की, वॉरेन बफेट, अदानी की बात करते हैं, बट सिंस व्हेन आई एम सर्चिंग अ डेटा, एक सर्वे की बात करूं मैं, बीपीएल में कितना लोग होंगे इंडिया में? आज भी बहुत है. एंड आई जस्ट रिमेम्बर अ रेशियो ऑफ 80-20 ये बोलता है अगर पूरे वर्ल्ड की बात करूं मैं, इवन 20 पीपल आर नॉट देयर जो हाई क्लास रिच हो, 80% पीपल आर देयर जिनको मिडिल क्लास फैमिली में गिनते हैं या स्मॉल क्लास में गिनते हैं या उनको बीपीएल में गिनते हैं. कोई है कोई अपोज कर सके इसको? आई एम टेलिंग की 20% ओनली पीपल है जिसकी इनकम चलो 20 लाख से भी ऊपर होगी. एल्स मेनी पीपल आर देयर जो आज दौड़ इसलिए रहे हैं कि उनको पैसे कमाने फैमिली के लिए. एम आई राइट? तो आई एम कंसर्न अबाउट दैट पीपल एंड इवन गवर्नमेंट इज कंसर्न फ्रॉम देम ओनली कि उनको उनके इतने रुपए नहीं लेने टैक्स में क्योंकि मुश्किल हो सके. तो उसके बाद कुछ प्लानिंग करते हैं. वो प्लानिंग करने से पहले लेट्स डिस्कस ओनली वन टॉपिक अबाउट दी बजट. बजट 19-20 का आया. पहले आए हमारे पीयूष जी गोयल हु वॉज एट दैट टाइम अ टेम्पररी फाइनेंस मिनिस्टर. फिर इलेक्शन पूरा हुआ, देन कम अ लेडी, क्या नाम था उनका? अभी भी है. ओके, सी हैव सेड अ सिंपल वे, नाउ द टैक्स लिमिट इज ₹5 लाख. तो लोगों ने क्या सोचा? 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं भरना. मैं जो बोल रहा हूँ कितने लोग सही मानते हैं? 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं भरना. कितने लोग बोलते हैं हाँ? प्लीज रेज योर हैंड. कितना बोलते हैं सर ऐसा नहीं है, इट इज समथिंग डिफरेंट, प्लीज रेज योर हैंड. बाकी लोग क्या सोचते हैं? भूख लगी है सर. मालूम मुझे सबसे चिंता कब होती है? जब बंदा कहीं हाथ नहीं उठाता. उसको सब कुछ आता है. मैंने कुछ नहीं बोला भाई, आप लोग. आई एम साइलेंट ऑन दैट पार्ट. So budget was something like that. If a person is earning an income, that is a net income, up to ₹5 lakh, he don't have to pay any tax.
because not of tax exemption, because of rebate under section 87A. Clear? But लोगों ने क्या सोचा? मोदी सरकार 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं पड़ता. एक क्लाइंट का फोन आया, साहब अब मैं कितनी इनकम ले सकता हूँ, मतलब मैं कितनी कमा सकता हूँ. तो साहब ऑब्वियसली आप जो भी कमाओगे आपको टैक्स लगने वाला है. सर आज ही मैंने बजट देखा, साहब को गिनना नहीं आता, 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं पड़ना. बोला सर बिल्कुल सही बात है आपको, पर थोड़ा ट्विस्ट है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, आप कुछ अलग सोचिए. बोला यानी क्या हुआ? बोला इफ यू आर हैविंग ए नेट इनकम, इफ यू आर हैविंग ए नेट टैक्सेबल इनकम अप टू ₹5 लाख, यू डोंट हैव टू पे एनी टैक्स. अगर वो 5 लाख से ऊपर चली गई तो भूल जाओ. रिबेट क्या बोलता है? इफ यू आर गेटिंग अ बेनिफिट 5 लाख तक आपकी इनकम है टैक्सेबल इनकम, वो भी नेट टैक्सेबल इनकम. अब साहब नेट टैक्सेबल इनकम होता क्या, कोई रिबेट होता क्या, सवाल यह आता. बिकॉज आई बेट कि 5 लाख तक की इनकम से ज्यादा ही होगी बहुत से लोगों की इनकम, उसको 5 लाख के अंदर कैसे लाऊंगा, उसके लिए मैं खड़ा हूँ. समझे क्या है? या ही इज माय चैंप. So the thing is that कि अगर 5 लाख की इनकम मुझे अंदर लानी है तो उसका प्लानिंग क्या करूं. मैं कहता हूं अगर मेरी इनकम 10 या 11 लाख भी हो ना, आई कैन सेव माई टैक्स, मुझे 1 रुपया नहीं पे करना. इफ आई एम हैविंग माई इनकम अप टू 10 or 11 लाख रुपीज, 1 रुपया नहीं पे करना. एंड अगर मैं वो 10 लाख की बात करूँ, लेट्स से 11 लाख की बात करता हूँ, उसमें अगर मुझे टैक्स पे करना है तो कितने रुपये पे करना होगा, कोई एस्टिमेट ला सकता है? इट विल बी अप्रोक्सीमेटली 1,50,000 rupees. तो आज आपको एक ऐसा फायदा करवाऊंगा कि आपके 1.5 लाख रुपए का फायदा करवाऊंगा. एक तो सेमिनार रखा, आपको 1.5 लाख का फायदा करवा के दिया. जिग्नेश जी ने इतना अच्छे एग्जांपल्स दिए, कुछ अच्छा आपको फायदा दिया, आई थिंक ऐसा बोल सकते हो वसूल हुआ. वी आर नॉट वेस्टिंग योर टाइम टू बी फ्रैंक, डन फॉर दैट थिंग. मालव है सेड अबाउट द इवेंट की भाई एक यूसी करके क्लासेस है, वो भी अच्छा करती है. एंड वी आर रियली हैप्पी फॉर दैट थिंग कि क्लास ने हम लोग को डिस्काउंट ऑफर भी दिए, आपके सबके बैग में है, दैट इज 25% डिस्काउंट अप टू 6 मंथ, यू कैन अवेल दैट फैसिलिटी इफ यू वांट. अब बात करता हूँ मैं रिबेट की, कि रिबेट क्या है, व्हाट इज रिबेट. सिंपल में है, एक सेक्शन 87A दिया हुआ है जिसमें बोला इफ यू आर हैविंग अ मार्जिनल इनकम ऑफ अप टू ₹5 लाख, दैट इज अ नेट टैक्सेबल इनकम, यू डोंट हैव टू पे एनी टैक्स. मींस अगर मैं स्लैब की बात को इनकम टैक्स स्लैब की बात करता हूं, मैं इफ यू आर हैविंग एनी इनकम, पहले टैक्स लगेगा प्लस सेल्स लगने वाला है, दैट इज 4% ऑन दैट टैक्स अमाउंट. मींस इफ यू आर हैविंग एनी इनकम अप टू ₹2,50,000, यू डोंट हैव टू पे एनी टैक्स. फ्रॉम 2,50,000 टू 5 लाख रुपीज द टैक्स स्लैब इज 5%. इसका मैं डिफरेंस बोलूं, मैं 5 लाख में से 2,50,000 एग्जेम्प्ट है मेरा, इस 2,50,000 आई हैव टू पे ओनली 5%, दैट इज 12,500. सभी तो बोला फ्री है, कुछ नहीं पड़ना. कमिंग टू दैट पॉइंट, डोंट वरी, फ्रॉम 5,01,000 rupees टू 10 लाख रुपीज द टैक्स स्लैब इज 20%. एंड इफ योर इनकम इज मोर देन 10 लाख रुपीज, यू हैव टू पे 30% स्लैब, दैट वी कैन से अ हाईएस्ट टैक्स स्लैब. सरचार्ज ये सब की बात नहीं कर रहा हूँ, क्लियर? वो अलग से हम डिस्कस करेंगे. तो 5 लाख तक अगर मैं टैक्स बचा रहा हूँ, मुझे टैक्स का फायदा कितना मिलेगा, 12,500. क्लियर? जो बात हो रही है, इफ समवन इज हैविंग इट्स नेट इनकम लेस देन 5 लाख रुपीज, ही विल गेट अ बेनिफिट ऑफ 12,500 rupees एटलीस्ट प्लस सेल्स बोनस में मिलेगा. गोइंग फर्दर, ये रिबेट एप्लीकेबल किसको है? रिबेट इज एप्लीकेबल टू एन इंडियन रेसिडेंट. किसको एप्लीकेबल है? And second, he must be individual. Means to non-corporate SSEs, it may be applicable. To corporate SSEs, it is not applicable. Firm है मेरी LLP है, PVT company है, इन सबको किसी को available नहीं है. It is only available to individual and it must be resident. उसमें फायदा क्या चीज का ले सकता हूँ मैं? The benefit can be taken of any exemption and deduction, which is eligible to take as per income tax act. जिसको सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं चैप्टर 6A, इसमें बहुत से सेक्शन आता है, हम जिसको हमेशा याद रखते हैं, सेक्शन 80C, 80D. कोई LIC एजेंट आवे ना, क्या मेरे को मिचे पड़ा कोई आवे कि बोलो मेडिकल जो स्टूडेंट, वो कुछ नहीं बोलेगा. मुझे LIC में सबसे अच्छी बात क्या लगती है,
अपने बीवी के सामने अपने मरने की तारीफ कर रहे हैं, सही है बात। और मेडिक्लेम वाला हमें बीमार करते हुए इतना डरा के बंदा है, भाई तू ले ले यार, जैसे बीवी उसके लिए पड़ी है कि भाई ये मरेगा तो कुछ पैसे तो आएंगे। वाई दे व्हाट नॉट ओनली फॉर लेडीज फॉर दिस। दूसरी बात क्या होती है, शायद तो टैक्स बच्चे ले लो, क्लियर। सो मोस्टली वी नो वेरी फ्यू थिंग्स अबाउट दैट थिंग, कि LIC ले लो, बच्चे की स्कूल फीस में पैसे बच जाएंगे, हम लोग के मेडिकल ले लो सर, SIP में टैक्स बचता है। कितना बचता है? एक लिमिट तक, उसे ज्यादा बचाना हो तो वो लिमिट क्या है, 1.5 लाख रुपए, 25,000 रुपीज मेडिक्लेम फॉर एग्जाम्पल, एक लिमिट हुआ ना, उससे ज्यादा नहीं बचेगा। सो फॉर दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग, क्या है क्या है। एक मैं एग्जांपल लेता हूँ रिबेट का, कि रिबेट कैसे फर्क करता है अपने को। लेट्स से समवन, देखिए पहले है टोटल इनकम, टैक्स पेबल एक्सपर्ट स्लैब, रिबेट अंडर सेक्शन 87A एंड द लास्ट वन टैक्स पेबल प्लस 4% सेस। इफ समवन इज हैविंग अ इनकम अप टू 5 लाख रुपीज, टैक्स विल बी 12,500 रुपीज फॉर देम। कैसे हुआ, 2.5 लाख तक कुछ टैक्स नहीं है, ऊपर के 2.5 लाख में आपको 5% टैक्स पे करना है, दैट इज 12,500 रुपीज। उसके ऊपर आपको रिबेट मिल गया 12,500 रुपीज का, रिबेट बताया भी मैंने अंडर सेक्शन 87A, टैक्स कितना पे करना है, शांति। बट इफ यू आर हैविंग अ इनकम ऑफ 5,01,000 ओनली, ज्यादा इनकम नहीं बोल रहा हूँ, 1,000 रुपए का फर्क आज आपको मालूम पड़ेगा। वो भूकंप में आओगे कि सेकंड की वैल्यू क्या होती है, 45 सेकंड मार आया तो साहब बेयर एक में अपना ही है, हमने बच्चे में जापान में आ गयो अभी ने, यहाँ 1,000 कीमत अपने वही है, ख्याल आवाज की रुपया कीमत। If you are having an income of 5,01,000, your tax will be 12,700 rupees. सब कैसे बढ़ गया? Because if you are increasing your slab from 5,01,000 rupees to 10,00,000 rupees, it will be 20%. तो 1,000 का आपको 200 रुपए टैक्स पे करना। That says that is rebate कुछ मिलेगा नहीं, because I am increasing my income for more than 5,00,000 rupees. And उसके ऊपर सेस हो गया, total taxable income will be 13,200 rupees. मिसाल 3,000 चैनल अभी आप आते हैं, 1,000 की कीमत देख लीजिए, मिस यू आर नॉट पेइंग अ टैक्स ऑफ 5% टू बी फ्रैंक, यू आर पेइंग अ टैक्स ऑफ 13%, वी कैन सी 13,000 रुपये मैं 5 लाख पे कर रहा हूँ ना, कितना परसेंट, 6.5%, क्लियर। So we can say that if I'm having a income of 5 lakh rupees, the tax will be zero. If I'm having any more penny, मुझे single penny more than that, I will have to pay tax. Means government is penalizing me. तू ज़्यादा कमा क्यों रहा? तू ज़्यादा कमा क्यों रहा? उसके लिए अपने को penalty लगनी होगी। We can still save our tax even though our gross income increases up to rupees 10.10 lakhs. ये I am telling about the salary employee. Even it is slightly equal even for the business employee. जो business उनके लिए भी same होगा। कुछ change होगा, बाकी same होगा। We are having a less time, तो मैं भी एक ही जगह का example लूँगा। And second thing, if you have any doubt, अगर आप समय कम है, you can mail us that thing, we will reply within 48 hours. Either Jignesh or myself, we will reply you within 48 hours. That's the maximum time. Sunday निकाल देना, family time. Talking about that thing, there are 3 columns given, particulars, amount and amount. Let's say someone is having an income of 10,10,000 rupees. Sir, 5 lakh se 10 lakh pe aa gaye. Badi baat karte hain. Let's say someone is having an income of 10,10,000, but we don't have to pay any tax. Means paise bachane hain mujhe. Kitna bachane hain apne ko? Approx 1.5 lakh. How he can save? अगर सैलरी की बात करूं मैं, इज हैविंग अ सैलरी इट्स अंडर सेक्शन 17 दैट इज विद इफेक्ट फ्रॉम AY 1920, कितना अमाउंट है, दैट इज 50,000 रुपीज, प्रीवियसली इट वाज 40,000 रुपीज, बहुत से अलाउंसेस निकाल दिए, अब स्टैंडर्ड डिविएशन मिला दैट इज 50,000 रुपीज। एक तो फायदा मिल गया मुझे, जो 10 था कितना हो गया है 9.6, क्लियर। ऑन दैट पार्ट आई एम इन्वेस्टिंग इन सेक्शन 80C, क्या क्या जाता है उसके अंदर, लेट्स गिव एन एग्जांपल, LIC के प्रीमियम, SIPs हो तो वो इन्वेस्टमेंट हो जाएगा मेरा, कोई स्कूल की फीस पे कर रहा हूँ, मैं हाउसिंग लोन पे कर रहा हूँ उसका प्रिंसिपल पेमेंट, ऑल दिस थिंग इज इंक्लूसिव इन ATC, मैक्सिमम अमाउंट इज 1.5 लाख रुपीज,
तो भी फायदा मिल गया. 50 प्लस 150 कितना हुआ? 2 लाख रुपए. आई एम अगेन इन्वेस्टिंग इन समथिंग डिफरेंट, दैट इज ATD. एंड उसमें एक नियम दिया हुआ है, इफ द एज ऑफ योर पेरेंट्स इज 60 प्लस, आपको अपना बेनिफिट 25, पेरेंट्स का भी 25 मिलेगा, बट पेमेंट शुड बी इन बाई चेक. कैश नहीं चलने वाला, याद रखना ये. बहुत भाई क्या लोग बोल देते हैं अपने एजेंट को, मारो एजेंट बहुत सारो इन्हें पास ही रोकड़ा खरीदे, मैंने बहुत शांति रही मारे क्यों पड़े भाई, ये बहुत सारो जी साची बात है, पता नुकसान करे आपने. एम आई राइट? सो ऑलवेज रिमेम्बर वन थिंग, इफ यू आर पेइंग एनी मेडिक्लेम पेमेंट इट मस्ट बी बाई चेक और सम बैंक मोड अदर देन कैश. क्लियर? सो इट विल बी 50,000 रुपीज इफ यू आर इवन पेइंग फॉर योर पेरेंट्स. कितना हो गया? 2.5. आगे बढ़ते. इफ यू आर हैविंग अ इन्वेस्टमेंट ऑफ एनटीपीएस नेशनल पेंशन स्कीम दैट इज एनपीएस, यू आर गेटिंग अ गुड रिटर्न इन दैट थिंग. पर कितना में उतना अभी आप तक किसी को पता नहीं है, बिकॉज नई नई स्कीम थी, ज्यादा समय नहीं हुआ उसको. दैट इज अंडर सेक्शन 80 सीसीडी. सीसीडी से कुछ याद आता है मेरे को? कॉफी पीते पीते कोई भाई साहब चल बसे. इट वॉज रियली बैड सिचुएशन टू बी फ्रेंड एंड इवन ए बैड थिंग. एंड अभी उसकी हालत खराब है, बिकॉज मार्केट गिर गई, इवन ए बैड सिचुएशन. मुझे दूसरा एग्जाम्पल दूँ मैं सत्यम का, जिसका सेवा 6 रुपये आ गया था, आज क्या हाल है? आज कितना भाव है? मार्केट कैन मेक यू अ टेस्ट ऑफ बोथ द थिंग. तो इफ यू आर इन्वेस्टिंग अंडर सेक्शन 80 सीसीडी ऑफ एनपीएस यू गेट अ बेनिफिट ऑफ 50,000 रुपीज फ्लैट. कितना हो गया? 3 लाख रुपये हो गए, थोड़ा भी बाकी है. इफ यू और एनी ऑफ योर क्लाइंट इज हैविंग अ इनकम अप टू रुपीज 10,10,000, टेल देम ये जितने भी रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उनके खुद के सेफ्टी के, दैट इज फॉर देयर ओन बेनिफिट. तभी सोचना आप कि गवर्नमेंट ने जो भी स्कीम निकाल के रखी है, एवरीथिंग इज फॉर द फ्यूचर ऑफ दैट एसएससी ओनली, किसी और के फायदे के लिए नहीं है. सर 10-10 की बात कर दी, और इनकम बढ़ सकती है इन अदर सोर्स. सेक्शन 80 यू इज देयर, डिसेबल के कुछ काम किया उसके लिए रुपए मिलते हैं आपको. अगर इफ यू आर डोनेटिंग टू एनी एनजीओ और एनी पॉलिटिकल पार्टी और गेटिंग दैट थिंग गिफ्ट इनकम. फैमिली से मिला डेफिनेशन इतना पूरा बोलूंगा नहीं मैं, रिलेटिव्स की डेफिनेशन बहुत लंबी है. अनलिमिटेड रुपए जितना मिलो भी आने दो, एग्जाम फ्रॉम टेट किसी और से मिला तो वो हो कैसे सकता है? एंड आई बेट सबको मिलते हैं रुपए, सबको गिफ्ट में रुपए मिलते हैं, हमने आज तक ये बताया नहीं. वी आर डूइंग अ परफेक्ट टैक्स प्लानिंग, अवॉइडेंस हो जाता. फॉर एग्जाम्पल दिवाली याद करो, मैं गुजरात में वो मस्त है, मोटा बिना पकड़िए ना 10 तो आप बता नहीं तो वॉट इज दैट गिफ्ट इनकम. कोई ना बर्थडे पार्टी में आ गया, व्हाट वी आर गेटिंग? मैरिज में एक होता है छालना दिखाते, इनकम ऑन द ऑकेजन ऑफ मैरिज इज एग्जेम्प्ट विद एनी अमाउंट यू वुड से. पर हम लोग का ट्रेंड अलग है भाई, छोकरा ना लगन छे के साहब मारा लगन छे, अपने बताऊ नहीं कई रेवा दियो, कहीं ना थे बताओ आपने. सर क्यों क्या हुआ? आपने वो तो बताई सोले भैया टैक्स में उसके लिए पढ़ते तो अपनी कैपिटल उसी से ये से सही सही है बात. मोस्टली ऑल आर फेसिंग दैट थिंग, सर मैं कैपिटल कौन पकड़े हमें बधु रोकड़ा में चाले छे. बट इफ यू आर डूइंग अ प्रॉपर प्लानिंग ऑन दैट पार्ट, यू आर शोइंग अ प्रॉपर एक्सपेंस ऑन दैट पार्ट एंड इवन शोइंग अ इनकम, पैसा मड़े छे बताने, क्या होगा उसके बाद में? आपको पता है सनम का फेस भी देखने में नहीं मालूम, आप बैठे हो अहमदाबाद में, आपका केस स्क्रूटिनाइज कहां होगा? यू डोंट नो, इट मे बी दिल्ली, मुंबई, पौंडीचेरी, बस वह मुश्किल क्या है? हम तो गुजराती है गुज्जू, हमने अहमदाबाद, हमने गुजराती मस्त फावे. अब पहले बैठो से पौंडीचेरी में, ये साउथ में क्या बैठो से, ये साउथी लैंग्वेज बहुत फावे, वड़क्कम गंदा रास्कल है, बिकॉज ही इज अ फैन ऑफ रजनीकांत, उसको कुछ बोल नहीं सकते. व्हाट विल बी द केस एट दैट टाइम? हमें सब कुछ आता है, हमने सब कुछ सही किया है, पर जब हमने रिप्लाई करने की बात की, हमने भाभा इंग्लिश हमने बोल दिया,
ये तो हमको आता था पर हम भूल गए थे. जैसे भाई बोला ये ऑफिस किसकी है, मारा पोता नहीं छे. भाई हिंदी में इसका मतलब क्या होता है? My grandson's office is this. It will make a complete difference. So better to make a proper tax planning instead of na doing any such practices jo aapko mushkil dikhe. I don't say ki notice nahi aane wali. It may come, but we can at least reply. And for that, even you need a consultant properly. Subscribe our channel Fintax Chanakya for easy knowledge on finance and taxation.